हेलो। सर शुरू कीजिए। ओके ओके। यस सर। तो टुडे वी विल डिस्कस अबाउट द सर एक क्वेश्चन है सर। सर वो हाँ बताइए बताइए क्या क्वेश्चन है। जो लैटर बुला ऑस्टियोटॉमी करते हैं सर, हाँ तो उसमें सर बोन को सर डिमिनलाइज कर दिया जाता है सर, तो वापस फिर वो तो बोन वापस आ सकता है सर, मतलब नहीं, वो वो एक्चुअली बोन को आर्टिफिशियली ना हम परफोरेशन क्रिएट करते सर हैं। सो दैट वी आर मेकिंग द ड्रेनेज, बोल। उसमें दोबारा हीलिंग का कोई ऑप्शन नहीं है। वी मतलब आर्टिफिशियली इंड्यूस द ओपनिंग और वी ब्रेक दैट बोन सो दैट वी मेक ओपनिंग। ओके ओके ना। सर। So today we will discuss about the surgical affection of esophagus. So there is a unique anatomical structure of the esophagus, which is different from the normal intestine. And in normal intestine, we have this mucosa, submucosa, muscularis, and serosa here, right? But in case of esophagus, in case of serosa, you get adventitia. That means serosa layer is absent in esophagus, right? And some different terms like esophagotomy, that means if we put incision on the esophageal lumen. Esophagectomy, that means if we partially resect the esophagus. And esophagostomy, if we create opening or perforation for placement of feeding tube. Then we use the term esophagostomy, right? So next one is there is anatomical variation between the different species in the anatomy of this esophagus. Like if you see the esophagus of this cattle, then the esophagus of the cattle appears as a trumpet septum. That means towards the mouth, the lumen is narrow, whereas if it progresses towards the stomach, it lumen become wider. So this one is trumpet septostomy, right? So if you think about there is a in if there is a chance of any obstruction, then what is the probability that this cow or buffalo get obstruction in which part of the esophagus? That means narrower part. Once this any foreign body, it reaches towards the distal end, it get more space for reaching towards the stomach. Okay, so postpharyngeal obstruction is the most common in case of cattle, buffalo, or we can say the sheep and goat, right? If we think about this equine species, then the esophagus is somewhat funnel shaped. That means in the mouth, towards the mouth, the lumen diameter is more, and once it progresses towards the stomach, the lumen diameter become narrower. So the chances of obstruction in the distal part of the esophagus is more common in case of equine, but chances of obstruction in the postpharyngeal region is most common in case of cattle and buffalo, right? We will discuss dog esophagus later on. So what happens if there is any obstruction happens in the esophagus? So what is the function of esophagus in case of this ruminant? Other than this taking food and water, what are the other main function? Anyone? Anyone of you? Hello? Sir, regurgitation, blowback.
regurgitation and other eructation. Yeah, eructation of the rumen gas. Eructation of rumen gas. So what happens if there is any choke or obstruction in the esophagus? इसमें क्या होगा? Eructation process will be hampered. हाँ, eructation belching belching रुक जाएगी सर. हाँ, जो होती है normal. हाँ, तो सबसे ज्यादा जो ruminant के cases में जो है ना critical और most dangerous things है कि rumen का जो fermentation हो रहा है उसकी gas की eructation बंद हो जाएगी. Right? तो इसमें क्या होगा कि रूमेन का डिस्टेंशन टिम्पेनी होने लगेगा एंड दिस इज द क्रिटिकल फॉर द डेथ ऑफ दिस एनिमल. क्रिटिकल सिचुएशन. तो व्हेनेवर यू गेट एनी चॉक केस इन रूमिनेंट तो पहले हमें क्या करना चाहिए, इसको क्या इसके फॉरेन बॉडी को ऑब्स्ट्रक्शन को रिमूव करना चाहिए या फिर और क्या करना चाहिए? सर अगर एक्यूट गैस बहुत ज्यादा बना हुआ है तो पहले गैस को तो रिमूव करना होगा. अगर इतना हाईली डिस्टेंडेड नहीं है तो फिर हम चॉक को रिमूव कर सकते हैं. बिकॉज़ वंस दे कंप्लीट ब्लॉकेज ऑफ दिस इसोफेगस रूमेन का जो गैस जो है ना इसका इरेक्टेशन नहीं हो पाएगा एंड देयर इज सीवियर डिस्टेंशन ऑफ टिम्पेनी ऑफ दिस रूमेन पार्ट एंड ड्यू टू सीवियर टिम्पेनी इट विल रिस्ट्रिक्ट द मूवमेंट ऑफ डायफ्राम. सो एनिमल सांस नहीं ले पाएगा, उसमें प्रॉब्लम आने लगी और इस कॉम्प्लिकेशन के चलते एनिमल की डेथ हो जाएगी, एक्यूट डेथ. ठीक है, नॉट ड्यू टू दिस ऑब्स्ट्रक्शन. तो आवर फर्स्ट टारगेट इज टू रिलीव दिस टिम्पेनी. राइट, सो इफ यू इमेजिन दिस ट्रायंगुलर एरिया दैट इज लेफ्ट फ्लैंक में रूमेन होता है, इधर अप्रोच करते हैं लेफ्ट फ्लैंक से, दिस वन इज अ ट्रायंगुलर एरिया लेफ्ट फ्लाइंग. इसके आप यहाँ पे सेंटर में कोई भी ट्रोकार कैनूला पहले आप या तो सेविंग कर सकते हो, अदरवाइज 2% लिग्नोकेन 5-10 ml इंफिल्ट्रेट करके ट्रोकार यहाँ से पास कर दो रूम में, गैस रिलीज हो जाएगा. नाउ एनिमल इज टोटली सेफ, मींस यू हैव एस्केप दिस एनिमल फ्रॉम लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन. ठीक है, अभी लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन नहीं है, अब आप फर्दर जो है इसमें आगे का ट्रीटमेंट प्रोसीजर करने के लिए आपके पास इनफ टाइम है, यू कैन डू इट. बट यदि आप ये रूमेन को ट्रोकार पास करके रूमेन टिम्पेनी को रिलीव नहीं करते हो देन एनिमल इज ऑलवेज इन द लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन. तो वन स्टोरी आई वांट टू शेयर हियर. हमें एक बार 12 बजे रात में एक कॉल आया, ये लास्ट मेरे ख्याल 5-6 years back कि कोई एक जज साहब के यहाँ एक गाय थी जिसमें इस तरह का ऑब्स्ट्रक्शन हो गया. ठीक है, मैंगो का सीजन था, वो मैंगो खा ली थी. अब रात में हम ऑपरेट तो कर नहीं सकते हैं ना, हमारे पास कोई ऐसी फैसिलिटी थी, घर पे जाके ट्रीटमेंट करना था. तो व्हाट आई डिड देयर, सिंपली हमने ट्रोकार पास कर दिया और एक पेन किलर दे दिया है, स्मूथ मसल रिलैक्सिंग लाइक फ्लुनिक्सिन मैग्लूमिन दे सकते हैं, एंटी स्पाज्मोटिक ड्रग्स विच एक्ट ऑन द स्मूथ मसल. इसके बाद हमने क्या किया कि इसके जो माउथ है इसको टाई करके नीचे बांध दिया. ठीक है, सो दैट व्हाट एवर द सलाइवा दैट इज नॉट passing through the esophagus, it will drain out. Because saliva continuous drain होता रहेगा और यदि इसका सर ऊपर उठाने की कोशिश करेंगे तो there is a chances of aspiration pneumonia. वो respiration के time में ना वो inspire कर जाएगा इसकी saliva. Trachea में चला जाएगा, lungs में चला जाएगा, that's called respiration pneumonia. तो इतना ही करके मैं चलाया. तो सुबह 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 तक में जब तक एनिमल यहाँ पे आई तब तक वो नॉर्मली जो मैंगो सीड्स था वो पास हो चुका था. तो आई गोट इनफ टाइम टू सेव दिस एनिमल.
तो फर्स्ट इसमें जानना ये है कि व्हाट इज द फर्स्ट प्रायोरिटी, व्हाट इज आवर फर्स्ट प्रायोरिटी. सो व्हाट क्लिनिकल साइन सिम्टम यू विल गेट व्हेन देयर इज अ चोक. इफ यू सी दिस एरिया और पाल्पेट दिस एरिया, यू विल गेट सम स्वेलिंग, swollen area and some object around this area, because post pharyngeal obstruction is most common in case of cattle and buffalo. And you will get severe salivation, tympani. So first priority is to relieve the tympani. ठीक है, अब इसमें क्या करना है आपको कि you give mild sedation. जाइलाजिन दे सकते हैं या फिर एनी स्मूथ मसल रिलैक्सन दे सकते हैं. देन यू वेट टिल द इफेक्ट ऑफ ड्रग इज केम टू द एनिमल, राइट. सो एक बार जब आपने कोई स्मूथ मसल रिलैक्सन दे दिया तो इसोफेगस इज ए स्मूथ मसल, उसकी स्पैज्म जो हो जाएगी वो कम हो जाएगी. ऐसे आप मैनिपुलेट करोगे ना इसको तो स्पैज्म होगा आप, एंड यू विल फाइंड डिफिकल्टी इन मूविंग दिस ऑब्जेक्ट or foreign body inside the lumen of this esophagus, or you may create further injury. Spasm hoga, further aap forcefully move karoge aage piche, to fir wo further injury create karega, inflammation create karega. To aapko pehle koi bhi antispasmodic dena hai, mild sedation dena hai, then aapko wait karna hai so that the effect of drug jo hai is animal mein aa jaye. Then what you do, just you apply one mouth gag, और यहाँ से आप जो swollen foreign body है इसको आप push करो towards the pharynx, और mouth gag यहाँ लगा हुआ है इसलिए आप हाथ यहाँ से pass करके और इसको यहाँ से push करके towards the pharynx ला करके हाथ से यहाँ से pick up कर सकते हैं. तो एक तो procedure ये है. दूसरा है जैसे ये हमने आलू निकाला है, ये एनिमल खाई थी तो हमने ऐसे ही निकाला, इसमें कोई ऑपरेशन करने की जरूरत नहीं पड़ी. तो यदि ये नॉर्मल प्रोसेस से रिलीव नहीं हो पाता है देन यू हैव टू प्लान फॉर इसोफेगोटॉमी. ठीक है, यहाँ तक क्लियर है. तो जब भी हम कोई आलू वगैरह देते हैं तो हमें चॉप करके देना चाहिए. इट इज दिस काइंड ऑफ प्रॉब्लम इज मोर कॉमन इन जब आलू का सीजन होता है, प्याज का सीजन होता है, आम का सीजन होता है. एनिमल जो है आम मुंह में लेकर के निकल जाते हैं तो उसमें फंस जाता है. तो सीजन भी आपको हेल्प करेगा, और प्लस अगर आपका स्टॉल फीडिंग है तो उसमें हिस्ट्री आपको पता चलेगा कि अगर इंटैक्ट आलू वगैरह डाल दिया था खाने में खिलाने में क्या इस तरह का हिस्ट्री एनिमल का आपको पता चलेगा फ्रॉम द ऑनर. तो इंटैक्ट देखो आप आलू वगैरह जो है ना फीड में नहीं मिलाना चाहिए, इसको आप चॉप करके दे सकते हैं अगर देना है. यहां तक क्लियर है? सो इफ द केस बिकम नॉट इफ द केस इज नॉट रिलीव विद अ नॉर्मल रिलीविंग ऑफ दिस ऑब्स्ट्रक्शन देन वी परफॉर्म इसोफेगोटॉमी. ठीक है, so this is the site for esophagotomy. आप total neck को ना 3 parts में divide करो, first 1/3, middle 1/3 and distal 1/3, और cranial 1/3, middle and distal 1/3. तो middle आपको जो incision देना है, middle 1/3 और caudal 1/3 के junction से start करना है. ठीक है, this is the most preferred area to approach the esophagus. इसमें आप mild sedation दे सकते हैं 0.05 mg per kg body weight gelatin intramuscular दे करके, plus after removing the hair, saving the hair and aseptic preparation of the surgical site, you can give 2% lignocaine in this line of incision as a infiltration. और इसमें क्या होगा कि वो जो आपको मैं बताया कि जंक्शन ऑफ मिडिल एंड काउडल 1/3 का जो है वो 6 सर्वाइकल वर्टिब्रा के नीचे ही होता है, राइट. तो आप जब इंसिजन दोगे तो पहले आपको स्किन मिलेगा प्लस
subcutaneous tissue milega, jugular vein milega, common carotid artery milega, then you will get finally esophagus. ठीक है, अब esophagus को आपने tip करके आप longitudinal incision देंगे. Longitudinal incision का मतलब इस तरह से incision देंगे, ऐसे incision नहीं देंगे. Longitudinal incision देंगे, incision देने का भी है esophagus lumen को. आप उस point पे incision करेंगे जहाँ पे फ्रेश टिश्यू हो, यानी मान लो अगर ऑब्स्ट्रक्शन है यहाँ से यहाँ तक पहुंचा हुआ है तो इसके जस्ट डिस्टल इन पे इंसिजन देंगे, बिकॉज इससे ऊपर में जो भी इसोफेगस है ना वो उस फॉरेन बॉडी के चलते इन्फ्लेम्ड है, ट्रॉमाटाइज है, तो हम फ्रेश इंसिजन यहाँ पे देंगे और यहाँ से कोशिश करेंगे उसको रिट्रीव करने का. वंस यू रिलीव द ऑब्स्ट्रक्शन देन आपको क्या करना है कि एक स्टोमिक ट्यूब पास करना है सो दैट लुमेन बिकम पेटेंट और उसमें 20 और 30 ऑब्जर्वेबल सूचर मटेरियल से टू लेयर में इसको रिपेयर करना है. फर्स्ट लेयर जो है आपका म्यूकोशा, सिंपल इंटरप्टेड पैटर्न में आप लुमेन को क्लोज कीजिए. इसके बाद मसल्स लेयर लेकर दिस वन इज ऑल्सो सिंपल इंटरप्टेड पैटर्न. ठीक है, इसके बाद आप इसमें पोस्ट ऑपरेटिव जो है लिक्विड डाइट पे रखिए एनिमल को 3 to 5 days. कोई भी रफेजेस वगैरह अवॉइड करना है, पुट एनिमल ऑन एंटीबायोटिक एंड एनाल्जेसिक, देन रिमूव सूचर ऑन 14th डे. बट ये जो सर्जरी इसोफेजियल इसोफेगोटोमी का जो कॉम्प्लिकेशन है, मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन इज अ फॉर्मेशन ऑफ स्ट्रिक्चर, दैट मीन्स लुमेन जो है लुमेन become constricted. This is the most common sequel of choke and other severe inflammation condition of the esophagus. अब हम यदि डॉग की बात करते हैं तो डॉग की इसोफेगस जो होती है वो ऑलमोस्ट यूनिफॉर्म होती है. ठीक है, इसमें ऐसा फनेल सेपेट या फिर ट्रम्पेट सेपेट का कोई ऐसा एनाटॉमिकल वेरिएशन नहीं है, that is uniform. तो यदि dog के condition में अगर आप देखोगे तो most common site जो होगा वो at the level of cervical to esophageal opening जब cross करेगा वहां पे हो सकता है या फिर ये thoracic part में हो सकता है, at the level of this heart or beyond the heart when this esophagus open in the stomach. तो कोई भी अगर डॉग का एक्सरे अगर हम कराएंगे, इफ आई एम सस्पेक्टिंग दैट देयर इज अ चांसेस ऑफ फॉरेन बॉडी ऑब्स्ट्रक्शन इन द इसोफेगस, तो मैं मेरा सबसे पहला टारगेट होगा कि मैं इस एरिया को देखूंगा, फिर इस एरिया को देखूंगा या फिर और फिर पूरे एरिया में देखूंगा, बिकॉज दीज आर द कॉमन साइट जहां पे फॉरेन बॉडी आकर के ब्लॉक करता है. ठीक है, तो मोस्ट कॉमन साइट इज एट द एंट्रेंस ऑफ द थोरैक्स एंड अबव द हार्ट, स्पेलिंग थोड़ा मिस्टेक है, हार्ट एंड क्लोज टू द डायफ्राम एट द एंट्रेंस, राइट. तो डॉग के केसेस में आपको क्या साइन सिम्टम मिलेगा, उसमें कोई हिस्ट्री ऐसी होगी कि कोई लार्ज बोन पीस के साथ मीट ऑफर कर दिया है एनिमल को और खा गया, इसके बाद एनिमल में साइन सिम्टम शो करने लगा. एनिमल ऑलवेज ट्राई रिचिंग होगा, एनिमल ट्राई टू रिमूव दैट फॉरेन बॉडी, तो उसके लिए उल्टी करना चाहेगा बार बार, सालिवेशन होगा. ठीक है, बट इसमें क्या है, कोई टेम्परेचर वगैरह नहीं होगा उस एनिमल में, एनिमल जो है खाना खाना चाहेगा, बिकॉज इसमें स्टोमिक और से रिलेटेड कोई ऐसा इशू नहीं है कि एपेटाइट में उसकी प्रॉब्लम है, खाना खाना चाहेगा, पानी पीना चाहेगा, जो भी खाएगा वो इमिडिएटली वोमिट कर देगा. इसके लिए ना एक कॉमन एक टेक्स्ट में यूज करते हैं टर्म, दैट इज मीट बॉल टेस्ट, दैट मींस ए पीस ऑफ द मीट इज ऑफर्ड दैट इज गल्प बाय द डॉग एंड इट वोमिटेड आउट ड्यू टू ऑब्स्ट्रक्शन. एक चीज और हम क्लिनिकल साइंस सिम्टम से एसेस कर सकते हैं कि ये सर्व इसोफेगस का प्रॉब्लम है या कहीं इंटेस्टाइन का ऑब्स्ट्रक्शन का प्रॉब्लम है. इसोफेगस के ऑब्स्ट्रक्शन का यदि प्रॉब्लम होगा तो आप खाना ऑफर करोगे, एनिमल खाएगा और इमिडिएटली विद इन 1 to 2 मिनट के अंदर वो वोमिट करेगा,
लेकिन यदि एस्टोमेक का प्रॉब्लम होगा, इंटेस्टाइन का होगा, देन इट विल टेक सम टाइम. तो इससे भी हमें एक आइडिया जनरेट हो जाता है कि यदि इमिडिएटली वोमिट कर रहा है, दैट मींस प्रॉब्लम इज सिचुएटेड इन द इसोफेगस. तो इस तरह का हिस्ट्री होगा जिसके जिससे हम सस्पेक्ट कर सकते हैं कि दिस कुड बी ए केस ऑफ दिस प्रॉब्लम इन इसोफेगस. सर सर डॉग के केस में इसोफेजाइटिस अगर होगा तो तब भी तो हम मीटबॉल अगर टेस्ट करेंगे तो वो भी तो वॉमिट कर देगा ना. इसोफेजाइटिस होगा तो हाँ ठीक है वॉमिट करेगा, बट पानी आप ऑफर करेंगे तो पानी तो पी लेगा, कोई लिक्विड डाइट देंगे तो वो तो पी लेगा. यस सर हाँ ठीक है. प्लस इसोफेजाइटिस जो है बहुत एक्यूट प्रॉब्लम नहीं है कि अभी अभी नॉर्मल था और एकदम विद इन 1 आवर के अंदर इसमें प्रॉब्लम आ गई, ये भी कंप्लेन होगा ओनर का. इसोफेजाइटिस जो होगा इट विल टेक सम टाइम टू डेवलप इसोफेजाइटिस. ठीक है, इसमें केसेस में हिस्ट्री हिस्ट्री में जो आएगा वो कहेगा कि अभी तक तो हमारा ठीक था, हमने खाना ऑफर किया या फिर टहलाने के लिए ले गए, कोई बॉल उधर से फेंका पिकअप किया और खा गया छोटा बॉल, या फिर कोई बड़ा पीस ऑफ बोन के साथ मीट हम दे दिए खाया, तब से ये प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई. तो हिस्ट्री फ्रॉम द ऑनर इज अ वेरी इंपॉर्टेंट. आपको हिस्ट्री से बहुत आइडिया लगेगा कि इमिडिएटली स्टार्ट हुआ और हिस्ट्री ये बता रहा है कि हमने इसको खिलाया था एक बड़ा बिग पीस ऑफ द बोन या फिर कोई फॉरन बड़ी इमिडिएटली खा गया है. तो उससे आपको एक आइडिया लगेगा कि ये जो है इसोफेजाइटिस नहीं होकर कि ये होगा. फर्दर आप डायग्नोसिस में जब जाएंगे एक्सरे करेंगे ठीक है, तो उसमें पता चलेगा कि इसोफेजाइटिस है या फिर कोई फॉरेन बॉडी का ऑब्स्ट्रक्शन है. ठीक है, यस सर यस सर. तो नेक्स्ट में हम सर हाँ जी हाँ जी सर, वो हम कैटल में हम ओसोफेजियल ट्यूब डाल के उसको प्रेस करके स्टमक के रूमेन की साइड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं. इसमें हम क्या बताया हमने आपको कि ये जो है एक ट्रम्पेट सेपेट है, दैट मींस ओसोफेरिंजियल ऑब्स्ट्रक्शन के चांसेस यहाँ पे ज्यादा कॉमन है. ठीक है, इसमें हम स्टमक ट्यूब पास करके इसको पुश कर सकते हैं, बट इसमें थोड़ा सा हमें ये आइडिया होना चाहिए कि एक्सरे करके आप देख लो कि ये जो ऑब्जेक्ट हम पुश कर रहे हैं वो कोई स्मूथ सरफेस का ऑब्जेक्ट है या कोई मतलब रफ सरफेस का है. ठीक है, यदि कोई रफ सरफेस का ऑब्जेक्ट है उसको आप पुश करोगे ना तो इसोफेगस को टियर करेगा वो. वो आप एक्सरे करके भी आइडिया लगा सकते हैं कि जो सरफेस है फॉरन बॉडी का स्मूथ है या कोई रफ है, तो उस अनुसार डिसीजन ले सकते हैं. ये कॉमन प्रैक्टिस करते हैं कि मान लो अगर कोई हिस्ट्री है कि आलू खा गया है ये और हमने निकालने का कोशिश किया ऐसे माउथ के थ्रू, अगर नहीं निकल पा रहा है तो कोई भी आप मसल रिलैक्सेशन दे करके इसमें आप स्टोमेक ट्यूब से पुश कर दो. ये थोड़ा सा जैसे ही पुश होगा ऑटोमेटिकली वो स्टोमेक में चला जाएगा, रूमेन में गिर जाएगा. ये कर सकते हैं हम. यस सर यस सर, इससे तो बेटर ही है. हम थोड़ा बहुत सर इरिटेशन होगा लेकिन ये स्टोमेक ट्यूब तो उससे बेटर होगा ना सर, सर्जिकल से तो अच्छा तो यही है सर. नहीं नहीं, सर्जरी हम तभी करते हैं जब हमारा सारा स्कोप बंद हो जाता है. ऐसा नहीं करते हैं कि कोई एनिमल आया तो हम इमिडिएटली सर्जरी करते हैं उसके ना. हर जनरली हम ट्राई करते हैं कि नॉर्मली हर चीज हमारा हो जाए तो हम एनाटॉमिकल डिस्टरबेंस या हम ना करें अपने तरफ से. यस करेक्ट, जब हमारा हर स्कोप खत्म हो जाता है कि नॉर्मली हम नहीं इसको रिलीव कर सकते हैं, देन वी ओनली प्लान फॉर सर्जरी. सर्जरी आने का मतलब ये नहीं है कि कोई भी आया उसको पकड़े सर्जरी कर देना है. ठीक है, ये हो गया.
मीट बॉल टेस्ट करते हैं। अब आप देखो एक्सरे करेंगे, जब आप सस्पेक्ट करेंगे ना कि एनी फॉरेन बॉडी अगर कोई है तो आप एक्सरे करेंगे, एक्सरे लैटरल व्यू में नेक का करेंगे, थोरैसिक कैविटी का भी करेंगे, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे नॉर्मल इसोफेगस जो है ना, इट विल नॉट अपीयर ऑन द रेडियोग्राफ बिकॉज वो स्मूथ मसल टिश्यू है, स्मूथ मसल्स के साथ ही रहता है। बट ये ट्राइकिया विजिबल होता है बिकॉज ट्राइकिया में ईयर होता है, ईयर अपीयर्स एज अ फ्लैक ऑन द रेडियोग्राफ। ट्राइकिया क्लियरली आपको दिखेगा, ट्राइकिया के जस्ट ऊपर पार्ट में, अपर पार्ट में इसोफेगस सिचुएटेड होता है, ठीक है। तो उस जिस कंडीशन में अगर कोई रेडियो ओपैक फॉरेन बॉडी है, जैसे ये केस देखो आप, इसमें पिन खा लिया डॉग, राइट, तो ये आपको दिख जाएगा। सम टाइम क्या होता है कि रेडियो ओपैक कोई ऑब्जेक्ट नहीं होकर के कोई इसोफेगस का अदर कोई अफेक्शन है, राइट, लाइक इफ देयर इज आउट पाउचिंग, दैट्स कॉल्ड डाइवर्टिकुलम, ठीक है, डायलेशन है, यूनिफॉर्म डायलेट हो गया। तो इस केसेस में आपको नॉर्मल रेडियो प्लेन रेडियोग्राफी में एसेस करने में दिक्कत होगा। इस केस में हम क्या करते हैं, कॉन्ट्रास्ट रेडियोग्राफी करते हैं। आप बेरियम मिल्क खिलाओगे तो जहां पे आउट पोचिंग होगी वहां पे आपको ये दिखेगी। यहाँ पे देखो इसोफेगस की इतनी लुमेन की डायमीटर दिख रही है। तो हम पॉजिटिव कॉन्ट्रास्ट मटेरियल यूज करके फ्री एक्सरे करते हैं, और जब यदि रेडियो ओपैक ऑब्जेक्ट होगा तो ऑटोमेटिकली इट विल विजिबल ऑन द रेडियोग्राफ। जनरली हम टू व्यू में करते हैं। यदि इसी पिन को आप एक 90 डिग्री एंगल पे लोगे तो स्ट्रेट वे में जस्ट यहाँ एक पॉइंट दिखेगा और यहाँ एक पॉइंट दिखेगा, ठीक है, ऐसे। इसलिए दो व्यू में आप लोगे तभी आप इस तरह का स्ट्रक्चर देख सकते हो। दूसरा ये क्या है कि हमने एक रेडियोलॉजी क्लास में बताया भी था कि दो व्यू लेने का पर्पस क्या है, ठीक है। सपोज ये फॉरेन बॉडी जो है इसोफेगस में नहीं होकर के कहीं दूसरे साइड में हो, राइट साइड में हो, तो आप इस रेडियोग्राफ को देख करके आप ये नहीं बता पाओगे कि इसोफेगस में ही है या राइट साइड में है। तो उसके लिए जब आप एक वीडी या डीवी व्यू अगर लोगे तब राइट साइड इधर दिखता है, लेफ्ट साइड इधर दिखता है, ये पता है, यस सर, हाँ, तब आप उसमें डिफरेंशिएट कर पाओगे। वो मैं स्लाइड नहीं डाल पाया यहाँ पे। तो इस केसेस में क्या करेंगे, आपको इसोफेगोटोमी करनी पड़ेगी, राइट, अगर कोई फॉरेन बॉडी, इस तरह का फॉरेन बॉडी है, इसको आप नॉर्मली निकाल नहीं पाओगे, इसके लिए करना पड़ेगा। सपोज समटाइम क्या होता है ना, डॉग पिन खा लेता है, तो पिन के केसेस में क्या करते हैं हम कि जस्ट आप ये मसल सेपरेट करो, देन यू विल गेट दिस पिंक स्ट्रक्चर। ये कैरोटिड शीथ है, ये पिंक स्ट्रक्चर है, ये इसोफेगस है, ठीक है। यदि ये कोई एक पिन, स्मॉल पिन खाया होगा तो हम जस्ट फिंगर के थ्रू पुश करके, जैसे नीडल पियर्स करते हैं ना, वैसे उसको पुल कर लेंगे। लेकिन अगर कोई फॉरेन बॉडी ऑब्स्ट्रक्शन होगा, देन वी पुट इन लॉन्गिट्यूडनल इंसिजन ऑन द सरफेस एंड वी रिपेयर इन टू लेयर। जैसे आपने देखा म्यूकोसा लेयर को रिपेयर किया, इसके बाद सेकेंड लेयर में मस्कुलर लेयर को, एंड दोनों जो है आपका सिंपल इंटरप्टेड पैटर्न में होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट सर, इसमें पेरिटोनियम लेयर को सिनर्स करेंगे, पेरिटोनियम फैसिया है सर, पेरिटोनियम इसमें होता नहीं है, पेरिटोनियम तो एब्डोमेन में होगा, जब सॉरी फैसिया सर, फैसिया होगा ना सर, हाँ हाँ, फैसिया, फैसिया और मसल लेयर ना एक साथ करेंगे, ठीक है, फेसिया और मसल लेयर एक साथ करेंगे, अंदर म्यूकोसा लेयर को सेपरेट करेंगे। आप देखो ये लेयर, म्यूकोसा लेयर सेपरेट किया, म्यूकोसा लेयर सेपरेट कर लिया, दिख रहा है यहाँ पे फोटोग्राफ, इसके बाद फिर ऊपर में लग रहा है, ठीक
ठीक है, मसल्स एंड फेसियस, ठीक है। यहाँ पे पेरिटोनियम नहीं होगा बिकॉज पेरिटोनियल जो कैविटी एब्डोमिनल कैविटी में पेरिटोनियम होता है, पैरेटल पेरिटोनियम, ठीक है। स्किन को फिर अलग से लास्ट में, हाँ स्किन, हाँ स्किन का अलग से करेंगे, ठीक है। ये जो सूचर पैटर्न में बता रहा हूँ ओनली इसोफेगस के लिए बता रहा हूँ, बाकी एक रूटीन मैनर में जैसे करते हैं वैसे करेंगे। स्किन का सिंपल इंटरप्टेड लगाएंगे, फिर उसके ऊपर जो मसल्स है उसको जस्ट अपोज कर देंगे, ठीक है, सबकुटेनियस टिश्यू को सूचर करेंगे। नेक्स्ट आ जाता है इसोफेजियल स्ट्रिक्चर। स्ट्रिक्चर में क्या होगा, सपोज यहाँ से कोई आपने फॉरेन बॉडी निकाला था, बाद में क्या होगा कि यहाँ पे सीवियर इन्फ्लेमेशन और टिश्यू डैमेज से चलते क्या होगा कि ये फाइब्रोसिस होगा और कंस्ट्रिक्ट कर जाएगा, ठीक है। इसमें आपको कोई हिस्ट्री पता होगा कि इससे पहले कोई इसके इसोफेगस में कोई फॉरेन बॉडी का ऑब्स्ट्रक्शन हुआ था क्या, कोई ऑपरेट हुआ था क्या, इस तरह की हिस्ट्री आपको लेना पड़ेगा। और स्ट्रिक्चर, ठीक है, तो स्ट्रिक्चर के केसेस में हम क्या करते हैं, इसोफेगो मायोटोमी करते हैं। दैट मींस आप देखो ये म्यूकोसा लेयर है, ये लुमेन है इसोफेगस का, ये मसल्स लेयर है। तो इसमें हम क्या करते हैं कि दो तीन जगह पे, तीन चार जगह पे सर्कमफेरेंस में, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे हम क्या करते हैं मसल्स को, मसल्स में इंसिजन देते हैं। ऊपर वाला एडवेंटिटिया लेयर है, मसल्स में म्यूकोसा इंटैक्ट रखते हैं। समटाइम ये जो इंसिजन हम देते हैं उसको मसल्स को सेपरेट भी कर देते हैं। पर्पस ये है कि हम जब इंसिजन लगा देते हैं तो इसको डायलेशन के लिए स्पेस मिल जाता है, लुमेन को डायलेशन करने के लिए, ठीक है। तो इसे बोलते हैं इसोफेगो मायोटोमी, ठीक है। समटाइम यदि उससे भी रिलीफ नहीं हो पाता है, लगता है कि वो नहीं हो पाएगा और बहुत ज्यादा फाइब्रोज हो रखा है उस सेगमेंट, देन इसोफेजेक्टोमी करते हैं। दैट मींस पार्ट ऑफ, सपोज ये एरिया जो है फाइब्रोज हो रखा है और मुझे लगता है कि इसोफेगो मायोटोमी करने के बाद भी ये रिलीफ नहीं हो पाएगा, तो यहाँ पे इंसिजन और यहाँ पे इंसिजन करके इसको हम हटा देते हैं और फिर इसकी एनास्टोमोसिस कर देते हैं। आप ये देखो ये पार्ट हटा करके म्यूकोसा लेयर को एक लेयर में, इसके बाद फिर ऊपर में मसल्स हैं सेरोसा, ये एडवेंटिशियल है, ठीक है। देन डायलेशन, इसोफेजियल डायलेशन, इसमें हमने देखा दिखाया था आपको रेडियोग्राफ में, यहाँ देखो आउट पाउचिंग ऑफ द इसोफेगस, डायलेशन। ये डायलेशन एक पार्टिकुलर प्लेस पे हो सकता है या फिर यूनिफॉर्म हो सकता है, इसमें देखो आउट पाउचिंग ऑफ द म्यूकोसा लेयर ऑफ दिस इसोफेगस, ठीक है। डाइवर्टिकुलम एक ट्रू हो सकता है और दूसरा मींस ट्रैक्शन और टू डाइवर्टिकुला होता है एंड पल्सन। इसमें आप ये समझो कि सपोज ये इसोफेगस का लुमेन है और बाहर से कोई प्रेशर के चलते अगर आउट पाउचिंग हो रहा है, एक्सटर्नल प्रेशर के चलते आउट पाउचिंग हो रहा है, तो दैट इज कॉल्ड ट्रैक्शन और ट्यूब डाइवर्टिकुलर कहेंगे उसको, ठीक है। इसमें जो है एनुअल जो है एसिम्प्टोमेटिक होगा, कोई सिम्टम साइन सिम्टम नहीं शो करेगा, ठीक है। लेकिन आप अगर आप बेरियम मिल से एक्सरे करोगे तो आपको डाइवर्टिकुलम दिखेगा। दूसरा जो सिचुएशन है कि यदि इसकी मसल्स की लेयर, मसल्स और आउटर कोट ऑफ दी जो इसोफेगस का है वो रप्चर हो जाए तो क्या होगा कि यहाँ से अंदर बैलूनिंग हो जाएगा। जैसे आप देखते हो इसमें, जैसे साइकिल की टायर होती है ना,
टायर अगर बाहर से फट जाए तो क्या होता है, अंदर से जो ट्यूब है वो प्रोट्रूड हो जाता है ना, तो उस तरह का सिचुएशन है जिसमें इंटरनल जो म्यूकोसा लेयर जो है वो इंटैक्ट रहेगा, बट आउटर कोटिंग ऑफ दिस मसल्स का जो है वो रक्चर हो जाएगा और उससे आउट पॉचिंग हो जाएगा, और जो भी एनिमल जो भी खाना खाएगा यहाँ आउट पॉचिंग में आकर के जमा हो जाएगा और इट विल क्रिएट इरिटेशन एंड द एनिमल स्टार्ट वोमिटिंग, रिगर्जिटेशन, इस तरह की कंप्लेन आएगी। इस तरह के केसेस को जो हम रिपेयर करते हैं, एक तो ये करते हैं कि आपका मसल्स डैमेज हुआ है तो ये आउट पॉचिंग को अंदर पुश करके मसल्स लेयर को आप रिपेयर कर दो, दैट इज कॉल्ड म्यूकोसल इन्वर्शन। ठीक है, दूसरा जो है हम सर्जिकल करेक्ट